पता नहीं क्यों सर्दी की गोली जब भी लेता हूँ नींद आ जाता है। ये समस्या है। अरे समस्या तो होगा ही। देखो जिसके पास पावर है वो कुछ उल्टा सीधा काम तो करेगा ही। अब देखो सर्दी जुकाम के लिए हम नॉर्मली लेते हैं सिट्रिजिन, लेवोसिट्रिजिन या फिर उससे भी पुराना क्लोरफेनेरेमिन। और अनफॉर्चुनेटली ये मेडिसिन हमारे BBB यानी कि ब्लड ब्रेन बैरियर को क्रॉस कर सकता है। मतलब चाहे तुम इस मेडिसिन को किसी भी रीजन से लो, ये तुम्हारे ब्रेन में एक इफेक्ट डालेगा ही डालेगा। अरे इसीलिए तो डॉक्टर सर्दी की गोली को सामने लेने के लिए बोलते हैं। अच्छा